अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर है। इसको मैंने स्टार्टिंग तो आपको दिखा दी है इसकी, और अब जो है ना इसका जहाँ पे हैंडल लगता है वो मैं आपको चीज़ दिखा रहा हूँ। ये देख लें आप, इस जगह इसका हैंडल लगता है। ये फिर ये स्टार्ट होता है, और ये इसका डिकम्प्रेशन लीवर है, ये वाला क्योंकि स्टार्टिंग मैंने आपकी इसको दिखा दी आपको मैं। ये इंजेक्शन पंप है इसका, एयर कूल्ड इंजन है ये वाला, जर्मनी के। यहाँ पे हैंडल लगता है, फिर इसको चक्कर देने से इंजन स्टार्ट हो जाता है। इस लीवर को डाउन करना पड़ता है। लाजमी मेरे चैनल को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें, शेयर कर दें। मिलेंगे नई वीडियो के साथ। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा और अल्लाह हाफिज़। प्लीज़ सपोर्टिंग मी।